الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال إن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم أوصني ولا تكثر علي قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تغضب أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں، عزیز دوستو، دینی اسلامی بھائیو، اللہ رب العالمین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع الکلم عطا فرمائے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود ارشاد فرماتے ہیں، اوتی تو بجوامع الکلم، کہ مجھے جوامع الکلم یعنی ایسے کلمات، ایسے جملے اور ایسی باتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کی گئی ہیں جو الفاظ کے اندر مختصر لیکن اپنے معنی اور مفہوم کے اندر اور مطالب کے اندر بہت وسیع ہیں. میں نے آپ کے سامنے ایک حدیث تلاوت کی جس میں ایک صاحب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اوصنی، مجھے نصیحت فرمائیے، اور ساتھ ساتھ ایک شرط بھی لگا دی، ولا تکثر علیہ، ذرا لمبی نصیحت نہیں فرمائیے گا. محدثین نے اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہوئے یہ فرمایا کہ اگر کوئی آدمی کسی سے نصیحت کی درخواست کرے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی کہہ دے، ذرا مختصر سا فرمائیے گا، تو یہ بے ادبی نہیں ہے. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی جلدی میں ہو اور نصیحت کی درخواست کر کر وہ پھنس جائے. اس نے کہا کہ نصیحت کیجئے، اب وہ نصیحت اتنی طویل ہو گئی کہ وہ اپنے جس سفر پہ جا رہا تھا یا اپنے جس تقاضے کو پورا کرنے جا رہا تھا وہ تقاضا اس سے رہ گیا. تو محدثین نے لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی سے نصیحت کی درخواست کرے اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ دے کہ ذرا مختصر فرمائیے گا، تو یہ کوئی بے ادبی کی بات نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ جب اس شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اوصنی، مجھے نصیحت فرمائیے، اور ساتھ ساتھ کہہ دیا ولا تکثر علیہ، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناگواری کا مظاہرہ نہیں فرمایا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک ایسا مختصر جملہ، لیکن وہ اپنے اندر پوری ایک دنیا سمویا ہوا ہے، وہ جملہ فرما دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تغضب، دیکھو تم غصہ نہ ہو، غصہ مت کرو. کیونکہ اگر انسان غور کرے تو غور کرنے کے بعد اس کے سامنے یہ بات آتی ہے کہ انسان کے اندر گناہوں کے طرف مائل کرنے والے دو محرک ہیں، دو بنیادی وجوہات ہیں جن بنیادی وجوہات کی بنیاد پر وہ آدمی گناہ کرتا ہے. ایک محرک شہوت ہے کہ انسان کو چیزوں کی لذت ہے، مال کی محبت ہے، اور یہ لذائز ہیں جو انسان کو گناہ میں مبتلا کرتے ہیں. مثلا کوئی آدمی چوری کر رہا ہے، اس لیے چوری کر رہا ہے کہ اس کو مال کی محبت ہے، اور کوئی آدمی ڈاکہ ڈال رہا ہے،
इसलिए डाल रहा है कि वो चाहता है कि यकमुश मेरे पास बहुत सारी दौलत आ जाए, तो उसके दिल में भी ये लज्जत और ये शहवत है। कोई आदमी जिना कर रहा है तो उसके अंदर नफसानी ख्वाहिशात का गलबा है जिसकी वजह से जिना कर रहा है। तो इंसान जो गुनाह करता है उस गुनाह करने के दो मुहर्रिक हैं, एक मुहर्रिक है शहवत और दूसरा मुहर्रिक गुस्सा है। कि इंसान कितने गुनाह ऐसे करता है जिसकी वजह सिवाय गुस्से के और कुछ नहीं है, और गुस्सा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान की तबीयत के अंदर रखा है। लेकिन अगर ये गुस्सा एतदाल के अंदर होगा, काबू के अंदर होगा, कंट्रोल के अंदर होगा, तो ये गुस्सा मुफीद है। और अगर ये गुस्सा इंसान के काबू से बाहर निकला हुआ होगा तो ये इंसान को गुनाहों की तरफ ले जाएगा। मसलन एक आदमी को गुस्सा बहुत आता है लेकिन वो गुस्सा काबू में है, और एक आदमी ऐसा है कि उसको गुस्सा ही नहीं आता और उसके अंदर गुस्सा रखा ही नहीं, तो फिर ऐसा आदमी अपना दिफा भी नहीं कर सकेगा। कि मसलन कोई उसको तकलीफ पहुंचा रहा है तो वो आदमी अपना दिफा नहीं कर रहा क्योंकि उसको गुस्सा ही नहीं आ रहा। कोई आदमी उसकी निगाहों के सामने उसकी बेइज्जती कर रहा है या उसके बाल बच्चों को नुकसान पहुंचा रहा है, वो इत्मीनान से बैठा हुआ है, गुस्सा ही नहीं आएगा। तो ऐसे आदमी को बेगैरत तो कहा जाएगा, उसको शरीफ नहीं कहा जाएगा। गुस्सा एतदाल के अंदर, काबू के अंदर है तो वो मुफीद है। यही वजह है कि गुस्सा के जो मवाक़े हैं उन मवाक़े के ऊपर गुस्सा करने की तारीफ की गई है। मसलन कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है तो ऐसे शख्स से मुसलमान नागवारी का इजहार करें, मुसलमान ऐसे शख्स से क़ता ताल्लुक़ करें, मुसलमान ऐसे शख्स के बारे में जज्बाती हो जाएं, तो ये काबिल तारीफ़ है। इसी तरह कुरान करीम की कोई औराक की बेहरमती कर ले, या कुरान करीम जैसे गौंतानामो बे में कुरान करीम को नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक नालियों में डाला गया, पेशाब खाने में डाला गया, और मुसलमान मुतमइन बैठे हुए हैं कि नहीं ठीक है वो तो उनका अमल है, तो हमारे ऊपर भी कोई जिम्मेदारी है, हमारे ऊपर भी कोई एहसास होना के फ़राइज़ हैं। अगर हमारे अंदर ये एहसास नहीं पैदा हो रहा कि ये बहुत बड़ा जुल्म कर रहे हैं, बहुत बड़ी ज्यादती कर रहे हैं, ये नाइंसाफी कर रहे हैं, इंसाफ के अलमबरदार तो बने हुए हैं लेकिन हकीकत के अंदर इंसाफ की दिज्जियां बिखेर रहे हैं। इसी तरीके से अगर कोई मुसलमानों पर हमला कर दे, मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाए, मुसलमानों के अमलाक को तबाह कर दे, और सब काम हो रहा हो रोशन ख्याली के नाम पर, सब काम हो रहा हो एतदाल के नाम पर, सब काम हो रहा हो इंसाफ के नाम पर, और इस वक्त इंसान ये कहे कि नहीं मुसलमान भी ऐसे तो हैं, जज्बाती हैं, फला हैं, मुसलमानों को ऐसा नहीं करना चाहिए, तो ये सिवाय बेगैरती के और कुछ नहीं है, ये काबिल तारीफ हालत नहीं। अगर इंसान को गुस्सा आए और मौके के ऊपर आए कि मसलन जिहाद का मैदान है, वहाँ गुस्सा आ गया और वो शख्स जो कि मुसलमानों की बेइज्जती कर रहा है, मुसलमानों के अमलाक को तबाह कर रहा है, ऐसे शख्स पर रहम नहीं आ रहा, तो ये काबिल तारीफ है, ये काबिल मजम्मत नहीं है। लेकिन अगर गुस्सा एतदाल के अंदर ना हो, काबू के अंदर ना हो, तो ये गुस्सा मुहर्रिक बनता है बहुत सारे गुनाहों का। मसलन एक आदमी बुग्ज़ रखेगा, अदावत रखेगा, कीना रखेगा, और तकब्बुर करेगा, और हसद करेगा, और गीबत करेगा, तो इस तमाम चीज़ों के पीछे अगर मुहर्रिक तलाश किया जाए तो ये इंसान का गुस्सा ही है। मसलन अब आप देखिए कि एक आदमी है, उसको किसी के ऊपर गुस्सा आ गया। अब जाहिर सी बात है जिसके ऊपर गुस्सा आया वो आदमी या तो उसका मातहत होगा या उससे ओहदे में बड़ा होगा। अगर उसका मातहत होगा तो ये आदमी उसको डांटेगा, गालियां देगा, थप्पड़ मारेगा और हद से तजावज़ कर जाएगा। तो अब अगर देखिए
कि ये आदमी जो इतने सारे गुनाह कर रहा है, गाली दे रहा है, जरूरत से ज्यादा हद से तजावुज कर रहा है, तो ये तमाम गुनाहों का मुहर्रिक ये गुस्सा ही है कि इस इंसान का गुस्सा ठंडा नहीं हो रहा था तो इसने गालियां देना शुरू कर दी। अब जैसे कि हदीस शरीफ में आता है सिबाबुल मुमिनी फुसूकुन, के मुसलमान को गाली देना ये फिस्क है। अब कोई आदमी गुस्से के अंदर इतना तजावुज कर गया, इतना तजावुज कर गया कि गालम गलोज दे रहा है, अपने मातहतों को गालियां दे रहा है और अपने मातहतों को मार रहा है और बुरा भला कह रहा है, तो ये गुस्से ही इसका मुहर्रिक है। और अगर वो आदमी उसका मातहत नहीं है, उससे बड़ा है, तो फिर अब उसके बारे के अंदर, दिल के अंदर बोझ पैदा हो गया और अदावत पैदा हो गई कि इसने मुझे कहा क्यों। अगर हम इस पहलू को गौर से देखें तो हमारे माशरे के अंदर ये बात नजर आएगी कि हर आदमी एक ऐसे मरहले से गुजर रहा है जिस मरहले के अंदर उस आदमी के दिलो दिमाग के अंदर यही है कि हम ही हैं और हमारे सिवा कोई नहीं। हमारी तबीयत के खिलाफ बात हुई, हमसे गाड़ी आगे कैसे निकल गई, हमारे कारोबार में फला चीज ने कैसे किसी ने दखलंदाजी की, वालिद साहब ने मुझे डांटा क्यों, वालिद साहब ने मुझे ये क्यों किया, मेरे उस्ताद ने मुझे ऐसा क्यों किया, मेरी बीवी ने मुझे ये क्यों कहा। अब इसके नतीजे के अंदर अगर आप गौर करते चले जाएंगे तो इस नतीजे के अंदर माशरे के बहुत सारे फसादात नजर आएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी नसीहत करने वाले शख्स, नसीहत की दरख्वास्त करने वाले शख्स जिसने कहा औसनी वला तुख्तिर अलैया, मुझे नसीहत कीजिए लेकिन लंबी चौड़ी नहीं कीजिएगा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जामे नसीहत फरमाई ला तग़ज़ब, देखो गुस्सा ना हो, यानी गुस्से को अपने काबू में रखो। अब अगर हम बहुत सारे अवामिल देखेंगे तो उन अवामिल के अंदर यही बात नजर आएगी कि उस वक्त किसी वजह से तकलीफ पहुंची और कुछ कर ना सके तो दिल के अंदर अदावत का बीज पड़ गया। अब कोई मौका ऐसा नहीं है कि जिस मौके के ऊपर उस अदावत का नतीजा जाहिर ना हो, समरा जाहिर ना हो और तकालीफ ना दी जाए। और अगर कोई मौका आ गया और मौका आ गया तो उस मौके के नतीजे के अंदर अगर उस जिस आदमी के ऊपर गुस्सा था, जिसकी वजह से दिल के अंदर अदावत पैदा हो गई थी और वो ओहदे में बड़ा था, तो अब उसको नुकसान पहुंचा या नुकसान की तमन्ना हर वक्त रखे रहे, तो ये बुग्ज है, ये इंसान के अंदर बुग्ज पैदा हो गया और बुग्ज इंतहाई संगीन गुना है और बहुत बड़ा गुना है, ये भी गुस्से की वजह से पैदा हुआ। और अगर एक आदमी के दिल में बोझ था और वो तमन्ना कर रहा था कि ये अच्छा है, बर्बाद हो जाए, हलाक हो जाए, इसको नुकसान हो जाए, ये हो जाए, फला हो जाए, लेकिन उसको खुदा ने फायदा पहुंचा दिया, तो अब दिल के अंदर हसद पैदा हो रहा है, हसद पैदा हो रहा है कि मैं तो उसका बुरा चाह रहा था और ये मुसीबत इसको फायदा ही पहुंच गया, अब हसद हो रहा है कि किसी तरीके से ये नेमत इससे जायल हो जाए। तो अगर हम देखें तो ये इतने सारे जो गुनाह हैं, बुग्ज है, कीना है, अदावत है, हसद है और गालम गलोच है, मारम पिटाई है, ये तमाम चीज़ों का मुहर्रिक इतने बड़े बड़े गुनाह, जो हर गुनाह मुस्तकिल एक तशरीह रखता है, मुस्तकिल उसके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराइयां बयान फरमाई है, मजम्मत बयान फरमाई है, वो सारे गुनाह का मुहर्रिक ये गुस्सा बन रहा है। और अगर ये गुस्सा एतदाल के अंदर होगा तो उसके नतीजे में ये गुस्सा इंसान को अच्छाइयों की तरफ लेके जाएगा। मसलन एक आदमी नमाज के लिए निकला और नमाज के लिए निकलने के बाद रास्ते में उसके ट्रैफिक जाम हो गया या कोई ऐसी मुशक्कत हो गई, उसके अंदर एहसास नहीं होगा तो वो इत्मीनान से बैठा हुआ है, लेकिन अगर एहसास होगा तो वो कोशिश करेगा किसी तरीके से मैं वक्त पर मस्जिद पहुंच जाऊं, दिमाग के अंदर एक कोफ्त पैदा होगी कि मेरी नमाज ना निकल जाए, जमात ना निकल जाए। तो ये गुस्सा एतदाल के अंदर है तो उसके अंदर एक मुस्बत जज्बात पैदा कर रहा है, जिन जज्बात के नतीजे के अंदर ये आदमी खैर की तरफ बढ़ रहा है। लेकिन अगर यही गुस्सा एतदाल से बाहर निकला हुआ होगा तो आदमी नाफरमानियों की तरफ आगे बढ़ेगा। अब अगर हम गौर करें तो हमको नजर आएगा
कि इंसान जो शहवत के नतीजे में गुनाह करता है उन गुनाहों का ताल्लुक उमूमी तौर पर हुकुकुल्लाह से होता है, लेकिन जो गुनाह इंसान गुस्से के नतीजे के अंदर करता है जिसका मुहर्रिक गुस्सा है तो वो गुनाह वो है जिनका ताल्लुक हुकुकुल इबाद से है। और हुकुकुल्लाह और हुकुकुल इबाद के अंदर जो बुनियादी फर्क है वो फर्क यह है कि हुकुकुल्लाह के अंदर अल्लाह से माफी मांगेंगे तो माफ कर दिया जाएगा, लेकिन हुकुकुल इबाद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन उस मामले को मौकूफ रखेंगे यहां तक कि वो आदमी तौबा ना कर ले और तौबा करने के बाद उस शख्स से जिसके हक तलफी की है वो माफी ना मांग ले और वो शख्स उसको माफ ना कर दे। तो अब देखें कि गुस्से के नतीजे के अंदर जो गुनाह पैदा हो रहे हैं वो इतने हौलनाक इतने हैबतनाक गुनाह हैं कि जिन गुनाहों के नतीजे के अंदर आदमी की दुनिया भी बर्बाद और आखिरत भी बर्बाद। तो अगर कोई आदमी अपने माशरे की तरबियत करना चाहे और अपने माशरे की फिक्र करना चाहे और अपने औलाद को किसी सही धारे पे डालना चाहे तो वो बुनियादी तौर पर इस बात की फिक्र करे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस जुमले की रोशनी के अंदर के ला तग़ज़ब के गुस्सा ना करो, यानी गुस्से को अपने काबू में रखो एतदाल में रखो, इस बात की तरबियत करें। अगर हम इसका मुशाहिदा करना शुरू करें और सर्वे टीम बनाकर मुख्तलिफ लोगों के घरों में भेजें और मालूम करें कि फ़लाँ मियाँ बीवी में जो इख्तलाफ हुआ उसकी वजूहात क्या हैं, बाप और बेटे के अंदर जो बदमजगी हुई और इख्तलाफात हुए उसके असबाब क्या हैं, भाई भाई के अंदर जो जुदाई हुई उसके असबाब क्या हैं, और रिश्तेदारों के अंदर आपस में जो जुदाइयाँ हुई उसके असबाब क्या हैं, एक मुसलमान माशरे के अंदर जो बुराइयां पैदा हुई और जो बेचैनियां पैदा हो रही हैं उसके असबाब क्या हैं, तो वहां पर आपको सारे चीजों के पीछे अगर कोई मुहर्रिक नजर आएगा तो यह गुस्सा नजर आएगा। और इस गुस्से ने एतदाल में न होने के नतीजे में हम लोगों को बहुत नुकसान पहुंचाया है, मुसलमान माशरे को बहुत नुकसान पहुंचाया। और आप अगर देखें कि कोई वाकया अल्लाह ना करे रूनुमा हो गया, कोई हादसा रूनुमा हो गया, अब लोग गुस्से में आ गए, इश्तियाल में आ गए, और इश्तियाल में आने के बाद अपनी भाइयों की जो अमलाक है उन अमलाक को तबाह कर रहे हैं, उन अमलाक को नुकसान पहुंचा रहे हैं, हालांकि उन अमलाक को नुकसान पहुंचाने से ये ऐसा ही है जैसा कि अपना नुकसान कर लेना। अगर स्ट्रीट लाइट को तोड़ रहे हैं, अगर रोडों को तोड़ रहे हैं, अगर दुकानों को तोड़ रहे हैं, अगर सिग्नल्स को तोड़ रहे हैं, तो अगर जितनी भी चीज़ों को अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको नज़र यही आएगा कि ये गुस्सा कार फरमा है। और इस गुस्से ने इंसान को इतना बेएतदाल कर दिया कि घरेलू जिंदगी भी बर्बाद, माशरती जिंदगी भी बर्बाद, कारोबारी जिंदगी भी बर्बाद और मुल्की जिंदगी भी बर्बाद। और हर शख्स के नाक के ऊपर गुस्सा रखा हुआ है और वो आदमी बस किसी को अपनी नाक के ऊपर मक्खी बैठने देखे तो वो नाक को काट के फेंक दे, उससे गर्ज नहीं है लेकिन वो नुकसान पहुंचाने के दर पे हो जाता है। हत्ता के आप सुबह घर से निकलिए और आप हर वक्त इस बात का खौफ में रहेंगे कि कौन किस वक्त किस अंदाज से मुझसे गुफ्तगू कर लेगा, कौन किस वक्त मुझसे बेहतदाली से बातें कर लेगा, कौन किस वक्त मेरी बेइज्जती कर देगा, कौन किस वक्त नागवारी की बात के ऊपर इतना मुश्तइल हो जाएगा कि उसको संभालना मुश्किल हो जाएगा। और वो जब मुश्तइल होगा तो इश्तियाल के अंदर उसकी कैफियत ये हो जाएगी कि उसके मुंह से झाग निकल रहा होगा और झाग निकलने के साथ रगें तनी हुई होंगी और उससे जो बन पड़ेगा वो कर गुजरेगा। इसके मुकाबले में अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन को देखें तो वहाँ नज़र आएगा कि वहाँ पर शदीद गुस्से का मकाम भी आ रहा है तो वो एतदाल के अंदर है और काना वक्काफन इंद हुदूदिल्लाह की सूरत पेश कर रहा है। मसलन एक मौके पर हज़रत अलीयुल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर दी, शान में गुस्ताखी की, हज़रत अलीयुल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कैसे बर्दाश्त कर सकते थे, वो एकदम उसको पकड़ा और पकड़ के नीचे पटक दिया उस यहूदी को और उसके सीने पर चढ़ गए। तो उसने जब देखा कि मैं बिल्कुल फंस चुका हूं तो उस यहूदी ने हज़रत अलीयुल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के चेहरे मुबारक पर थूक दिया।
جب حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے مبارک پر تھوکا تو حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو چھوڑ کے اڑ گئے. تو سوال کرنے والے نے سوال کیا کہ پہلے تو اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی, آپ نے اس کو گرا دیا, اب تو اس نے اور زیادہ گستاخی کی کہ آپ کے چہرے مبارک پر تھوک دیا, اس کے باوجود آپ نے اس کو مارنے کے بجائے اٹھ کے کھڑے ہو گئے. تو فرمانے لگے کہ پہلے جو میں نے اس کو پکڑا تھا اور گرایا تھا اور اس کو سزا دینے کے درپے تھا, اس کی وجہ یہ تھی کہ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی, وہاں پر میرا مقصد اللہ کی رضا اور اللہ کے رسول کی رضا مقصود تھی. لیکن جب اس نے میرے چہرے پہ تھوک دیا تو اب یہاں پر میری انا داخل ہو گئی, جب میری انا داخل ہو گئی تو میں نے اس کو چھوڑ دیا. تو اس شخص نے جب یہ دیکھا تو وہ ایمان لے کے آ گیا. تو ہم اگر دیکھیں کہ مسلم معاشرے کے اندر اتنے جذباتی کیوں ہیں, جو جذبات جہاں پر ظاہر ہونے چاہیے وہاں پر جذبات نہیں, اور جہاں جذبات ظاہر نہیں ہونے چاہیے وہاں جذبات ظاہر ہو رہے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ کتنی افسوس کی بات ہے کہ مختلف واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں, ان واقعات کے اندر ایسے ایسی حرکتیں سرزد ہوتی ہیں کہ افسوس ہوتا ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ ایک طرف تو جو ڈین سوہال کے واقعات ہوئے, دیگر واقعات ہوا, وہ ایک طرف ہیں. دوسری طرف 31 دسمبر کو مسلمان افغانستان کے اندر کس تکلیف کے اندر ہیں, عراق کے اندر کس تکلیف کے اندر ہیں, اور دنیا کے مختلف خطوں کے اندر کس تکلیف کے اندر, یہ سارے مسلمان ہیں. اور مسلمان ایک جسد واحد کی طرح ہیں, اور ایک جسد واحد کی طرح ہونے کے نتیجے کے اندر ان کی تکلیف ہماری تکلیف ہے. اور تازہ تازہ واقعہ ہو چکا تھا ڈین سوہال کا, لیکن اس کے باوجود 31 دسمبر کو اسلحے کا استعمال جو کیا گیا اور ہوائی فائرنگ جو کی گئی, الامان والحفیظ, یہ انگریزوں کا طریقہ. اور مسلمان کوئی خوشی کا اگر موقع آتا بھی ہے تو اگر آپ دیکھیے مسلمانوں کے دو خوشی کے موقع آئے, عید کا موقع آیا, بقرعید کا موقع آیا, تو وہاں پر کہا گیا اس خوشی کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ تم پر دو رکعت مزید واجب ہو گئی اور تم اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ. اور ہم اسلحے کا استعمال کر رہے ہیں, اور اگر کسی نے ایک پورا بس مارا ہے تو اب میں جو 100 بس ماروں گا, اس پہ غصہ آ رہا ہے, میں اس سے آگے بڑھ کے فائرنگ کروں گا. اگر اس نے ریپیٹر سے فائرنگ کی ہے تو میں اس سے بڑی کسی گن سے فائرنگ کروں گا. اور باقاعدہ مقابلہ ہو رہا ہے اور ایسا لگ رہا ہے جیسا کہ جنگ چھڑ گئی. یہ مسلمان معاشرے میں 5-10 سال پہلے تو پاکستان میں اس کا تصور ہی نہیں تھا. میڈیا کے ذریعے سے بیوقوفوں کے طریقے دیکھ دیکھ کر ہم نے بھی کرنا شروع کر دیا. اور اتنا اسلحہ اور اس اسلحے کو بے ضیا کرنا, برباد کرنا, یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ اگر اتنا اسلحہ ہے اور اتنے جذبات ہیں, اتنے احساسات ہیں, تو اللہ نے بہت بڑا میدان رکھا ہوا ہے, اس میدان میں جائیے اور جا کر اپنے غصے کا اظہار کیجئے, اپنی صلاحیتوں کا اظہار کیجئے, اپنے جذبات کا اظہار کیجئے. اور آپ کا یہ اظہار کرنا آپ کا, حتیٰ کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جس نے جہاد کی غرض سے گھوڑا پالا تو اس گھوڑے کی جو لیت ہے, اس کا جو پیشاب ہے, اس کے دیگر جو چیزیں, وہ سب نام اعمال میں تولے جائیں گے. ایک طرف اتنی بڑی فضیلت کی بات ہے اور دوسری طرف بے مصرف آسمان کے اوپر فائرنگ کر رہے ہیں, اور جس کے نتیجے کے اندر بہت سی وہ چیزیں جو آن ریکارڈ ہیں, بہت سی وہ چیزیں جو آف ریکارڈ ہیں, کہ کتنی ہلاکتیں ہوئیں, کتنے نقصانات ہوئے, کتنی بربادیاں ہوئیں, اور بے اطمینانی وہ جو ہوئی وہ الگ, ہیجانی کیفیت جو ہوئی وہ الگ, انتشار جو ہوا وہ الگ. تو اگر ہم ان باتوں پہ غور کریں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات فرمائی, لا تغضب, کہ غصہ نہ کرو, تو جس کی جتنی ذمہ داری ہے اس کی اتنی ذمہ داری. اگر ایک باپ ہے اس کے پاس 2-3 بیٹے ہیں, اس کے 2-3 بیٹے, تو وہ اس کی ذمہ داری بیٹوں کی تربیت کرنی اس نہج پہ. لیکن اگر ایک حکمران ہے تو حکمران کی ذمہ داری ہوتی ہے پوری رعایا کی تربیت کرنا. اور اگر میڈیا کا پاور ہے تو میڈیا کی ذمہ داری یہ ہے کہ یہ جو اسٹریٹجی, ہر چیز کسی قوم کی, کسی ملک کی ایک اسٹریٹجی بنائی جاتی ہے, تو اسٹریٹجی یا فارمولا جس کے اوپر وہ بنیادیں رکھی جاتی ہیں, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمان ہے کہ لا تغضب,
कि गुस्सा ना करो। इस फरमान को सामने रखकर अगर हम अपने प्रोग्राम डिजाइन करें, अपनी स्पीचेस डिजाइन करें और अपने मुख्तलिफ किस्म के थीसिस लिखने, कालम नवेसी करने के लिए हम इन चीजों को मुंतखब करें, मुंतखब करके कौम को इस धारे पे लेके आए कि मौका बे मौका गुस्से की कैफियत से निकलना आ जाए और मौके के ऊपर शदीद गुस्सा है लेकिन इंसाफ का दामन न छूटे, ना इंसाफी ना हो, तो फिर एक ऐसी कौम तैयार होगी जैसी कौम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने तैयबा में तैयार की थी। ऐसे अफराद तैयार किए थे कि उन अफराद की कैफियत ये थी कि अल्लाह के हुक्म के आगे तो वो किसी चीज को भी बर्दाश्त नहीं करते, लेकिन अल्लाह के हुक्म के आगे दूसरी बात अगर पेश हो गई कि वहां पर अल्लाह फरमा रहे हैं कि गुस्से का शदीद मौका है लेकिन गुस्सा ना करो, तो वहां थम गए। तो अगर हम इस सिर्फ एक जुमले के ऊपर गौर करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तग़ज़ब, के गुस्सा ना करो, यही वजह है कि अकाबरीन उम्मत जब कोई बंदा उनके पास आता है अल्लाह का बंदा और आके कहता है कि हजरत मेरी इस्लाह कीजिए, तो वो इस्लाह करने के अंदर जिस चीज को टारगेट करते हैं और जिस चीज को बुनियाद बनाकर मेहनत करते हैं वो बुनियाद गुस्सा है, चूंकि यही गुस्सा तकब्बुर पैदा करता है, यही गुस्सा हसद पैदा करता है, यही गुस्सा अदावत पैदा करता है, यही गुस्सा कीना पैदा करता है, यही गुस्सा इंतकाम पैदा करता है, यही गुस्सा हद से तजावुज होना पैदा करता है, यही गुस्सा बहुत सारी नाफरमानियों को पैदा करता है। यही वजह है कि एक मौके पर शाह अब्दुल कुद्दूस गंगोही रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़े बुजुर्ग थे और अल्लाह वाले थे, उनसे दुनिया ने आके फैज हासिल किया और फैज हासिल करके दुनिया के दूर दराज इलाकों के अंदर वापस गए और इस फैज को आम किया। तो शाह अब्दुल कुद्दूस गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के एक साहबजादे थे, लड़कपन का जमाना था, वो दुनिया फैज हासिल करती थी, वो अपने खेलकूद में ज्यादा वक्त सर्फ करते थे, सैर सपाटे के अंदर और फजूलियात के अंदर। जब उनके वालिद साहब का इंतकाल हो गया तो इंतकाल होने के बाद चूंकि अल्लाह वाले की औलाद है तो कभी ना कभी उसको एक एहसास तो पैदा होता है, नफ्से लवामा उसको मलामत तो करती है, जमीर उसको झंझोड़ता तो है कि कितने बड़े बाप के बेटे हो और तुम कहाँ जा रहे हो। तो उनको भी एहसास पैदा हुआ कि मेरे वालिद से लोग फैज हासिल करते रहे और दुनिया से दूर दराज से लोग आते रहे और फैज हासिल करके जाते रहे और मैं महरूम रह गया। तो फिर उनको ये ख्याल हुआ कि चलो वालिद साहब की सोहबत नहीं उठा सका, उनसे फैज हासिल नहीं कर सका, तो वालिद साहब के फैज याफ्ता जो लोग हैं उनमें से जो सबसे बुलंद मकाम पर हो उससे मैं फैज हासिल करूं। उन्होंने जस्तजू की और मशवरे किए तो मालूम ये हुआ कि शाह अब्दुल कुद्दूस गंगोही रहमतुल्लाह अलैह से फैज हासिल करने वाले बुलंद पाए के एक बुजुर्ग हैं जिनका जो बल्ख के अंदर रहते हैं। तो उन्होंने कहा चलो मैं बल्ख चलता हूं, बल्ख चलने के बाद वहां जाकर मैं उनसे अपनी इस्लाह करवाता हूं। हजरत को खत लिखा और कहा कि हजरत मैं आपकी खिदमत में हाजिर होना चाहता हूं। तो जब उनको पता चला कि शेख के साहबजादे आ रहे हैं तो उन्होंने हिशम खिदम को भेजा उनके इस्तकबाल के लिए और खूब अच्छा दावत का इंतजाम किया। जब वो आए बड़ा इस्तकबाल हुआ, पुरतपाक इस्तकबाल होने के बाद उनको अच्छे अच्छे खाने दिए गए और खाने के बाद उन्होंने कहा हजरत मैं इसलिए आया हूँ कि मैं आपने जो मेरे वालिद साहब से दौलत हासिल की थी उसका कुछ हिस्सा मुझे भी दे दीजिए, यानी जो मारफत और सलूक के मनाजिल तय किए थे वो मुझे भी अता कर दीजिए। उन्होंने कहा अच्छा अगर तुम इस घर से आए हो तो फिर ये जो तुम्हारी खिदमत विदमत है ये सब खत्म हो गई, अब तुम्हारी जिम्मेदारी क्या है। अगर हम होते तो हम जैसे नाकारा लोग कहते कि आप ऐसा कीजिए हजार दफा इतना ये पढ़ लीजिए, 5000 मरतबा वो पढ़ लीजिए और इतनी रकात नवाफिल पढ़ लीजिए, इतनी जो है फला चीज पढ़ लीजिए। उन्होंने इन साहबजादे की जो तरबियत शुरू की, तरबियत का आगाज किया वो इस बात से किया कि चूंकि साहबजादे हैं और साहबजादे के अंदर एक अना होती है, बड़ी मोटी अना होती है जो बड़ी मुश्किल से निकलती है। तो उन्होंने इसका आगाज ये किया कि तुम ऐसा करो, सर्दी का जमाना है, फला जगह पर एक चीज लगी हुई है, चिमनी वगैरह लगी हुई है जिसके अंदर पानी गर्म होता है, तो तुम वहां पर बैठ जाओ, वहां पर बैठ के जो वजू करने आ रहे हैं, गुसल करने आ रहे हैं, कजाए हाजत के लोग आ रहे हैं उनके लिए गर्म पानी फराहम करो। और गर्म पानी फराहम करने का तरीका यह है कि तुम लकड़ियां डालते रहो, चूल्हा जलता रहेगा, जब चूल्हा बुझने लगे फिर लकड़ियां डाल दो। अब उनके जिम्मे ये काम लगाया।
वो मुखलिस थे और खलूस नियत से आए थे, वो बैठ गए अपने यही काम करने लगे। अब शेख ने परखने के लिए ये किया कि उन्होंने कहा कि भंगन को जब तुम कचरा लेके जाओ तो जरा सा उनके करीब से गुजर जाना, तो वो करीब से गुजरी और कहा कि देखो जब वो कोई जुमला कहे तो मुझे आके बता देना। वो गए और जाने के बाद वहां पर तो अपने काम में मसरूफ थे, शेख का हुक्म था। भंगन करीब से गुजरी तो उन्होंने घूर के देखा और फरमाया कि अगर गंगो होता तो मैं तुम्हें बताता। तो फिर उस औरत ने आकर, भंगन ने आकर शेख को बतलाया कि उन्होंने कुछ किया तो नहीं लेकिन उन्होंने ये जुमला कहा। उन्होंने कहा अच्छा अभी कसर बाकी। फिर उसके बाद फरमाया कि अब की दफा जब तुम जाओगे वो कचरा लेने के लिए तो कचरा लेने के लिए जाते हुए तुम ऐसा करना कुछ उनसे मस भी हो जाना, उनसे लग भी जाना, फिर देखना कि वो क्या बोलते हैं और क्या तासुरात जाहिर करते हैं, फिर आके मुझे बतलाना। कुछ दिनों के बाद वो फिर ऐसा किया और वो गई और जाने के बाद उनसे मस हो गई तो उन्होंने मुंह से कुछ नहीं बोला लेकिन घूर के गुस्से से देखा। उन्होंने शेख से आके जिक्र किया तो शेख ने कहा असर हो रहा है, फायदा हो रहा है। फिर उसके बाद थोड़ा वक्त गुजरा और थोड़ा वक्त गुजरने के बाद शेख ने फरमाया कि अब तुम ऐसा करो कि कुछ गुजर के चले भी जाना और चले जाने के साथ साथ कुछ कचरा भी गिरा देना। तो अब वो जो है थोड़े दिनों के बाद गुजरी, कचरा गिरा दिया तो वो सर झुकाए बैठे रहे और फिर उन्होंने कहा कि अब तुम ऐसा करना कि तुम गुजरना कचरे का पूरा टोकरा उनके ऊपर उलट देना और फिर बताना कि वो क्या करते हैं और गिर भी जाना। तो अब वो जो है जब उन्होंने कुछ अरसे बाद ये काम किया तो वो उठे, उठने के बाद सारा कचरा जमा किया अपने हाथ से और उस टोकरी में रखा और कहा कि तुम्हें तकलीफ तो नहीं, ये लो फेंक के आ जाओ। शेख ने फरमाया कि काम बन गया, ना उनको कोई अजकार करवाए, ना वजायफ बताए, ना कुछ किया। चूंकि गुनाह के जो दो मुहर्रिक हैं, एक मुहर्रिक है शहवत, दूसरा मुहर्रिक है गुस्सा, इस गुस्से का इलाज कर दिया। और फिर ख्वाब के अंदर उन्होंने शाह अब्दुल कुद्दूस गंगोही रहमतुल्लाह अलैह को देखा और हजरत शाह साहब के इशारे के नतीजे में उन्होंने उनको खिलाफत से सरफराज कर दिया। तो अब आप ये देखिए कि हमारे अकाबरीन भी जब अफराद को तैयार करते थे वो इन चीज़ों के ऊपर टारगेट करते थे, इन चीज़ों को बुनियाद बनाकर मेहनत करते थे कि ये बुनियादें निकल जाए तो फिर बुग्ज का भी इलाज हो जाएगा, गीबत का भी इलाज हो जाएगा, कीने का भी इलाज हो जाएगा, अदावत का भी इलाज हो जाएगा, तकब्बुर का भी इलाज हो जाएगा। और तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, अगर यहाँ पर मीडिया के जिम्मेदारान मौजूद हैं और हुकूमत के जिम्मेदारान मौजूद हैं तो इस स्ट्रेटेजी के ऊपर गौर करें और गौर करने के बाद देखें कि हम अपनी कौम की तामीर करने के अंदर कौम के अंदर तहम्मुल कैसे पैदा कर लें। और अगर कौम के अंदर तहम्मुल पैदा हो गया तो जाहिर सी बात है ना उनको कोई खरीद सकेगा, ना उनको इस्तेमाल कोई कर सकेगा और ना ही कोई उनको वरगला सकेगा और ना ही दीगर जराइम जो वजूद में आते हैं वो जराइम होंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब उसने फरमाइश की औसनी, ए अल्लाह के रसूल मुझे नसीहत फरमाइए, वला तफ्तिर अलैया, और लंबी चौड़ी बात नहीं फरमाइएगा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमला फरमाया ला तग़ज़ब, देखो गुस्सा ना होना, यानी गुस्से को काबू में रखना। क्योंकि इंसान के गुनाहों की तरफ ले जाने वाले दो मुहर्रिक, एक मुहर्रिक है शहवत, दूसरी मुहर्रिक है गुस्सा, और ये गुस्सा इंसान को अदावत भी की तरफ ले जाता है, बुग्ज की तरफ ले जाता है, कीने की तरफ ले जाता है, हसद की तरफ ले जाता है, इंतकाम की तरफ ले जाता है और ऐसे ऐसे गुनाहों की तरफ ले जाता है, हक तलफी की तरफ ले जाता है। और वो चीजें जो इंसान को नहीं करनी चाहिए वो चीजें करा देता है कि भाई भाई की लड़ाई हो रही है, अब एक भाई दूसरे भाई से नाराज है इसलिए कि मेरे अब्बा की जो मीरास थी उस मीरास के अंदर मुझे उसने ये नहीं दिया, वो नहीं दिया, फला चीज की, अब घर टूट रहे हैं, खानदान टूट रहे हैं, मियां बीवी के मसाइल टूट रहे हैं। अगर आप गौर फरमाएं तो आपको नजर आएगा गौर करने के बाद कि मीडिया के जरिए से भी जो चीज बावर कराई जा रही है वो ये कि तुम आजाद हो, तुम्हारे ऊपर किसी की कोई पाबंदी नहीं है। इसके नतीजे के अंदर जो नस्ल तैयार हो रही है उस नस्ल के अंदर यह बात है कि मुझे किसी की नहीं सुननी, मुझे बस मेरी करनी है, मुझे अपनी करनी है। यही वजह है कि कितने वाकयात आ रहे हैं कि लड़की रुख्सत होके गई, बड़े अरमानों से बाप ने रुख्सत किया और रुख्सत करने के बाद अब 15 दिन नहीं गुजरे लड़ाइयां शुरू हो गई, लड़की जाके घर में बैठ गई, अब पूछा जा रहा है भाई क्या हो गया, भाई मेरी सास मुझसे कहती है अंडा पकाओ, मेरी सास मुझसे कहती है पराठा पकाओ,
मेरी सास कहती है कि इन चीजों का ख्याल रखो, तुम बड़ी बहू हो तो बड़ी बहू की ये जिम्मेदारियां हैं। अब वहां पर वैसे तो इस्लाम याद नहीं आता, अब वहां पर कहते हैं कि भाई देखिए इस्लाम ने क्या औरतों के ऊपर जिम्मेदारियां रखी हैं, बीवी के क्या हुकूक हैं और शोहर के क्या हुकूक हैं। उस वक्त इस्लाम का वो पहलू जो हुस्ने माशरत का है वो फरामोश कर देते हैं, हुस्ने माशरत का पहलू फरामोश कर दिया और उसके बाद अब कह रहे हैं इस्लाम ने ये कहा, आप समझते नहीं है, शहादत थानवी ने ये लिखा है, वो कैसे मुझसे कह सकती है, मैं जब चाहूं उठूंगी, जब चाहूं सोऊंगी और जब जो चाहूं करूंगी। घर टूट रहे हैं और माँ बाप भी औलाद की तरबियत के अंदर इस किस्म की बेतदालियां कर रहे हैं। हत्ता के ऐसे वाकयात भी सामने आ रहे हैं कि जिन वाकयात के अंदर बाकायदा माँ बच्ची को पट्टी पढ़ाती है कि किसी से दबने की जरूरत नहीं है, अगर सास तुम्हें एक सुनाए तो तुम चार सुना के आना, तो फिक्र न कर तुम्हारे माँ बाप मर नहीं गए। और ये भूल जाते हैं कि हमको भी बुढ़ा होना है और बुढ़े होने के बाद हमको भी दुनिया से जाना है। ये अगर इज्जत के साथ अपने माँ के घर की हो गई, माँ के घर से रुखसत हो गई इज्जत के साथ, और रुखसत होने के बाद अपने शोहर के घर की हो गई, औलाद हो गई, उसका एक कुंबा बस गया, माशरे के अंदर एक अच्छा यूनिट वजूद में आ गया जो अच्छे अफराद फराहम कर रहा है, अच्छी तरबियत कर रहा है, हम इसको भूल कर हम उल्टी सीधी बातों में लगकर और ऐसे प्रोग्राम दिखाए जाते हैं, ऐसे बाकायदा मीडिया के अंदर प्रोग्रामिंग दी जाती है कि कहां पर शोहर को दबाना है, कहां पर सास को दबाना है, किन किन तरीकों से दबाना, ये सारी चीजें सिखाई जा रही हैं। अगर इसके बजाय नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये जो फरमान है ला तग़ज़ब, कि गुस्सा ना हो, यानी गुस्से को एतदाल में रखो, इस चीज को स्ट्रेटेजी बनाकर आप प्रोग्राम डिजाइन करें, अपने कालम लिखें, अपनी कौम की तामीर के लिए इन चीजों को जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छोटे छोटे फरामीन हैं उन फरामीन को सामने रखकर पूरी स्ट्रेटेजी डिजाइन करें, तो फिर एक ऐसा प्यारा माशरा वजूद में आएगा कि लोग दूर दूर से देखने के लिए आएंगे कि अगर पाकिस्तानियों को देखना है तो आओ चलो तुम्हें दिखाएं कैसे बड़े मुसलमान हैं, कितने बड़े किरदार के हामिल हैं, और इनके तो ऐसा लगता है जैसे कि इंतहाई हिल्म वाले बुर्दबार और बहुत ही शरीफ हैं, बहुत ही आला सिफात से मुत्तसिफ हैं। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इतनी बड़ी शख्सियत, इतनी बड़ी शख्सियत कि सदियों में भी उन जैसी शख्सियत पैदा नहीं हो सकी। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इंतहाई हलीम आदमी थे और गुस्से को बड़ा काबू में रखते थे। एक मौके पर जब एक आदमी ज्यादा मशहूर होता है तो जाहिर सी बात है उससे हसद करने वाले भी ज्यादा होते हैं, तो इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह से हसद करने वाले भी बहुत थे। तो हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह एक मौके पर तशरीफ ले जा रहे थे तो कोई हासिद उनको उसने देखा, देखने के बाद वो उनके पीछे हो गया और गालियां दे रहा है, फजूलियात बक रहा है, उल्टी सीधी बातें कर रहा है। हजरत इमाम साहब सर झुका के चल रहे हैं, चल रहे हैं, चल रहे हैं, हत्ता कि एक मोड़ ऐसा आया कि उसमें एक गली उनके घर की तरफ जा रही थी, एक गली उनके उस आदमी के घर की तरफ जा रही थी। इमाम साहब रुक गए और फरमाने लगे कि भैया अगर तुम्हारे दिल की भड़ास निकल गई है तो मैं अपने घर की तरफ चला जाऊं, और अगर बाकी तो मैं यहां खड़ा हूं, तुम अपनी तमन्ना पूरी कर लो। इसी तरीके से हमारे अकाबीन के हालात अगर देखिए, हजरत शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह एक मौके पर दिल्ली की जामे मस्जिद के अंदर खिताब फरमा रहे, भरा हुआ मजमा है और खचाखच मस्जिद भरी हुई है, खिताब फरमा रहे हैं, तो हजरत इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह से भी हसद करने वाले बहुत थे, जलने वाले बहुत थे। तो हजरत शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह से खड़े होकर कहने लगा एक शख्स कि तुम हरामजादे हो। अब अगर कोई और होता हमारी तरह का नालायक तो वो मारने के लिए और इशारा करता सारे मुक्तदियों, उसकी हड्डी पसली मिलनी नहीं चाहिए, इसके कपड़े वड़े फट के चिंदियां करके फेंक दो, और कहते कि मैंने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि इस्लाम पर उसने हमला किया, हालांकि जात पे हमला हुआ था लेकिन नाम इस्लाम का आ गया। अब हजरत शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने उस बात को इतने प्यारे अंदाज से फेरा कि बात भी बन गई, उसको नदामत का एहसास भी हो गया। हजरत शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि भैया आपको किसी ने गलत इत्तला दी है, मेरी वालदा के शादी के गवाहान मौजूद हैं, आप नमाज के बाद मुझसे मिलिएगा, मैं उन गवाहान से तस्दीक भी करवा दूंगा। अब आप बताइए कि उस पूरे मजमे के ऊपर हजरत के जुमले का क्या असर हुआ और उसके नतीजे के अंदर खुद उस हासिद के हसद का क्या अंजाम हुआ। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों,
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नसीहत फरमा रहे हैं ला तग़ज़ब, ये क़यामत तक के लिए है कि अपने गुस्से को एतदाल में रखो। जब हम इस पहलू पे गौर करना शुरू करेंगे तो हमारे बहुत सारे कौमी मसाइल भी हल हो जाएंगे, और कौमी मसाइल जो फौज से कंट्रोल नहीं होते या पुलिस से कंट्रोल नहीं होते या इंतजामिया से कंट्रोल नहीं होते, जब एक ऐसी कौम होगी जिस कौम के अंदर सोचने समझने की सलाहियत होगी और जो कौम मौका बे मौका एकदम चराख्ता नहीं हो जाएगी, तो उस कौम को आसानी के साथ हक के रास्ते पे चलाया जा सकेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहने वालों को भी अमल की तौफीक दे, सुनने वालों को